पापा आपको कैसे बुखार आ गया? बेटी पानी पिला दे। ये लीजिए, नहीं दूंगा। पापा आप पहले बताओ, मुझे नए कपड़े दिलाओगे ना? हाँ दिलाऊंगा। ये लो पानी। अभी भी नहीं दूंगा। पापा आप पहले बताओ, मुझे लाल किला दिखाने ले जाओगे ना? हाँ ले जाऊंगा। ये लो पानी। अभी भी नहीं दूंगा। आप पहले बताओ, मुझे कहाँ घुमाने ले जाओगे? फिर पानी पिलाऊंगी। सोच कर बताता हूँ बेटा। ठीक है, आप सोचो, तब तक मैं घूम कर आती हूँ। बेटी रुक जा, बेटी रुक जा। पापा आ गए, पापा आ गए। तुझे नहीं लूंगा, मैं अपने बेटे को लूंगा गोद में। मुझे तो मालूम ही था कि आप मुझसे प्यार नहीं करते हैं, फिर भी रह रही थी मैं आपके घर में। बस अब बहुत हो गया, अब मैं जा रही हूँ।